2022 का ये मोस्ट एंटिसिपेटेड एनिमे तो आपने देख ही लिया होगा, जिसमें आपको ब्लैक क्लोवर की थोड़ी सी वाइब्स देखने भी मिल जाएंगी। बट अगर आपने अभी तक इसे नहीं देखा है तो आपको बता दूं, ये स्टोरी एक अनाथ लड़के डेंजी की, जिसके पास 2 टाइम का खाना खाने के भी पैसे नहीं है। अपनी डेली लाइफ को मैनेज करने के लिए वर्क कर रहा है एज अ डेविल हंटर, जिसके पास एक पालतू डेविल पोचिता, और इनकी इमोशनल बॉन्डिंग देखकर आप इसके फैन हो जाओगे। बट एक इवेंट के चलते इनकी पूरी लाइफ बदल जाती है और यहाँ आपको देखने मिलेंगे कुछ ऐसे एक्शन और डार्क मोमेंट्स कि ये आपका फेवरेट एनिमे भी बन सकता है। डार्क फैंटेसी हॉरर कॉमेडी से भरा 12 एपिसोड्स में आने वाला ये एनिमे एक मस्ट वॉच है। एनिमे का नेम आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। फॉलो फॉर मोर, सी यू इन द